मुनि पूछब कछु यह बड़ सोचू, बोले ऋषि लखि सीलु संकोचू। सुनहु भरत हम सब सुधि पाई, विधि कर तब पर किछु न बसाई। अर्थात उनके मन में यह बड़ा सोच है कि मुनि कुछ पूछेंगे तो मैं क्या उत्तर दूंगा। भरत जी के शील और संकोच को देखकर ऋषि बोले, भरत सुनो, हम सब खबर पा चुके हैं, विधाता के कर्तव्य पर कुछ वश नहीं चलता। तुम गलान जिय जनि करहु, समुझि मातु कर तूति। तात कह कही दोषु नहीं, गई गिरामति धूति। अर्थात माता की करतूत को समझकर याद करके तुम हृदय में ग्लानि मत करो। हे तात, कैकेयी का कोई दोष नहीं है, उसकी बुद्धि तो सरस्वती बिगाड़ गई थी। यह कहत भल कही न कोऊ, लोक वेद बुध सम्मत दोऊ। तात तुम्हार बिमल जसु गाई, पाई लोकऊ वेद बड़ाई। अर्थात यह कहते भी कोई भला न कहेगा, क्योंकि लोक और वेद दोनों ही विद्वानों को मान्य है। किंतु हे तात, तुम्हारा निर्मल यश गाकर तो लोक और वेद दोनों बड़ाई पावेंगे। लोक वेद सम्मत सब कहाई, जेहि पितु देई राजु सो लहाई। राव सत्य व्रत तुम्हि बोलाई, देत राजु सुख धर्म बड़ाई। अर्थात यह लोक और वेद दोनों को मान्य है और सब यही कहते हैं कि पिता जिसको राज दे वही पाता है। राजा सत्यव्रती थे, तुमको बुलाकर राज देते तो सुख मिलता, धर्म रहता और बड़ाई होती। राम गवन बन अनरथ मूला, जो सुनि सकल विश्व भय सूला। शोभावी बस रानी अयानी, करि कुचाली अंतहु पछितानी। अर्थात सारे अनर्थ की जड़ तो श्री रामचंद्र जी का वनगमन है, जिसे सुनकर समस्त संसार को पीड़ा हुई। वह श्री राम का वनगमन भी भावी वश हुआ। बेसमझ रानी तो भावी वश कुचाल करके अंत में पछताई। तहु तुम्हार अलप अपराधु, कहे सो अधम अयान असाधु। करते हु राजुता तुम्हि न दोषु, राम ही होत सुनत संतोषु। अर्थात उसमें भी तुम्हारा कोई तनिक सा भी अपराध कहे तो वह अधम, अज्ञानी और असाधु है। यदि तुम राज्य करते तो भी तुम्हें दोष ना होता, सुनकर श्री रामचंद्र जी को भी संतोष ही होता। अब अति कीन्हु भरत भल, तुम्हि उचित मत एहु। सकल सुमंगल मूल जग, रघुबर चरण सनेहु। अर्थात हे भरत, अब तो तुमने बहुत ही अच्छा किया, यही मत तुम्हारे लिए उचित था। श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम होना ही संसार में समस्त सुंदर मंगलों का मूल है।